खुश खांसी, और वो खुश खांसी इतनी ज़्यादा शदीद हो कि जिसके साथ साथ बलगम आए और बलगम में ब्लड आए। दिन के वक्त आने वाला ये ब्लड बिल्कुल फ्रेश हो, सुर्ख रंग का और चमकदार हो, और अमूमन रात के वक्त आने वाला ब्लड फुटकियों वाला और डार्क कलर का हो। बहुत ही खौफनाक और शदीद कंडीशन है, लेकिन इस कंडीशन से निपटने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन एकालिफा इंडिका 30 पोटेंसी में अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो इस परेशान कुन सूरत हाल से आसानी से निपटा जा सकता है। बहुत मौसर दवा है और इसके इस्तेमाल से इस परेशानी से निपटना बहुत ज़्यादा आसान है। मैं हूं डॉक्टर सैयद और ये है हमारा चैनल अशरफी होम्यो क्लिनिक। ये थी आज की टिप ऑफ द डे।